रंग पार्टी अच्छी प्रोसेस है, इसी में प्रॉब्लम हो रहा है कि ये चालू नहीं हो रहा है, ये बहुत प्रॉब्लम और स्लो डिस्प्ले। आज हम इसको चेक करेंगे कि इसका डिस्प्ले कैसे सॉल्व किया जाए, क्या प्रॉब्लम है। सबसे पहले हमें समझते हैं। ये सैंपल सिर्फ टेस्टिंग के लिए यूज़ करते हैं, बाकी के लिए इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो आज हम देखेंगे रिपेयर करने का करेंगे, कैसे रिपेयर करेंगे। चलिए लगा दीजिए।
तो कैपेसिटी का शॉर्टेज है, ये कैपेसिटी इधर शॉर्टेज है, ये और ये दो देख रहे हैं, दोनों साइड आ रहा है। इधर देखो, इधर भी शॉर्टेज दिखा रहा है। वोल्टेज आएगा ना, इसमें गर्म हो रहा है। और उनका वोल्टेज चेक करेंगे, वोल्टेज वोल्टेज इधर कहीं पर रहती आ रहा है 1.5 मीटर। वोल्टेज आ रहा है, 181 यहाँ हाँ वो इसके पास 180 का ही आ रहा है इधर। आ रहा है। कौन सा चल रहा है? सब चल रहा है। वाटर वोल्टेज वोल्टेज बन रहा है, इधर भी वोल्टेज बन रहा है। वोल्टेज कहाँ से आता है? क्या है? हो गया। पता है?
बजर से मालूम पड़ेगा। जीरा क्या है जीरा बजर है। बजर नहीं सेंसर हाँ क्या है प्रोसेसर गर्म हो रहा है, प्रॉब्लम की जगह है। ये तो ऐसे गर्म नहीं हो रहा है। तो हाथ ना रखो, ऐसे गर्म हो रहा है क्या? ठीक है, ऐसे गर्म हो रहा है ज़्यादा जल्दी। ठीक है, 10 मिनट हो गया है क्या? कुछ वजह ये तो चाहिए नहीं रीसेट करो। खत्म हो गया। ये नहीं बज रहा है। हाँ अरे वो चार्जर देख क्या तुम बोला तो क्यों? तुम लोग को अगर जब तक इसलिए मैं बोलता हूँ सुबह आ जाओ काम ले लो फिर 11 बजे का जबान दिया ना सुबह लाए तभी बोला उसको देना आ क्यों जाए। ऐसा कर रहा है पूजा होके 15-20 मिनट हुआ है ना मत बोलना किसको सर से एड्रेस ले ले। अरे आपको आपका काम है हाँ तो ये जो सिस्टर चलता है हाँ उसको ऑर्डर आ गया आपको हाँ हाँ ये आईसी का प्रॉब्लम है जिससे प्रॉब्लम हो रहा है, डिस्प्ले नहीं आ रहा है। ये आईसी हम रिप्लेस करेंगे तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।